हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गाइस कि आप अपने फ़ोन में अपनी टच साउंड को कैसे ऑन कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो में सिंपल स्टेप है, आपको उन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन में अपनी टच साउंड को ऑन कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस वीडियो शुरू करने के लिए गाइस सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद गाइस आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो हम उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमें नीचे आ जाना है। तो नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिस्टम साउंड वाइब्रेशन कंट्रोल। तो हम उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस हम अपने फ़ोन में अपनी टच साउंड को ऑन करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है टच इंटीग्रेशन। तो इस ऑप्शन को हम ऑन कर देंगे। तो गाइस इस तरीके से आप अपने फ़ोन में अपनी टच साउंड को ऑन कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।